लो भाई साहब चेक करे भाई, गोल्डन कमगर कबूतर है भाई, क्या लाजवाब है। मोतियों वाले गोल्डन कबूतर थे भाई। ठीक है भाई, जिस भाई की समझ में आए तो वो रब्ता करें, नहीं तो भैया शौक करें। एक दो जोड़ा चाहिए तो इससे लग मिल जाएगा, इसमें से नहीं मिलेगा, लग जोड़ा मिल जाएगा इसके अलावा से। ठीक है भाई, चेक करें परिंदे भाई, बहुत नवाब परिंदे भैया। देखिए संदूरी पलक देखिए भैया, पलक देखिए। ठीक है भाई, एक किसी का भैया सेल हुआ था लॉट, वो थोड़ा उसका पैसे पूसे का मसला हो गया था, वो नहीं बन पाया, इसलिए भैया आज फिर दोबारा वीडियो लगा रहा हूँ। तो आपको भैया सबको मालूम, डबल वीडियो हम नहीं लगाते दोबारा। ठीक है ना भाई, चेक करें परिंदे भाई, क्या लाजवाब परिंदे भाई। आपको शौक़ कराता हूँ थोड़े बड़े परिंदे को पकड़ के मैं। ठीक है भाई साहब, देख लो भैया, आंखें चेक कर लो भाई, रिंग वाली आंखें हैं, लाजवाब परिंदे भाई। जितना भैया तारीफ करो उतना ही थोड़ा है भाई इसका कबूतरों का। ठीक है, स्टैंडिंग भी बहुत कबूतरों की अच्छी है। देखिए भैया, हाँ टमाटरी आंखें भैया, फुल रेड आंखें भाई, बहुत अच्छे परिंदे भाई। आप शौक कराता हूँ थोड़े बहुत पकड़ के, जितने पकड़ेंगे भाई वीडियो के अंदर अंदर। ये देखिए भैया, फुल रेड आँखें भाई, गोल्डन कमगर कबूतर, प्रिंस कमगर। ठीक है भाई, एक कबूतर हल्का सा इसमें नॉर्मल टेढ़ में है, वो भी शौक करा देंगे भाई हम। ये देखिए भैया कबूतर चेक करे भाई, बहुत ही अच्छे कबूतर है भाई। ये बोलोगे तो भैया मैं निकाल दूंगा, बोलोगे तो भैया रहने दूंगा। ये वाला कबूतर है, कबूतर ही बहुत अच्छा है यार। ये देख लो, हल्का सा नॉर्मल टेढ़ में भैया, बोलोगे तो निकाल दूंगा, बोलोगे तो रहने दूंगा भाई। ठीक है।